बंद कर दी, बैटरी लॉक पड़ी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। कितने जरा खराब हो अरे कितना उठैले होगा। देख ले स्वराज देखो 855 खड़ी देख ले कि ना, कितनी पुरानी मॉडल है। ओ ज्यादा पहले 40-50,000 तो बना लिया मॉडल करें, पता कहां से इंजीनियरिंग भाव ले ले है ना। अगर आप चैनल पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इसका जो है ब्रेक ऑयल में चला गया पानी, इसलिए कर्रा रहा है। भाई बहुत दिन बाद अब ट्रैक्टर का वीडियो आना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि इधर ये जो तावा है इसका काम स्टार्ट हो गया है। हमारे यहाँ जोनरी का सारा खेत कट गया है, देखो ये। अब बस एक हफ्ते में ट्रैक्टर चलने लगेगा। 18 अक्टूबर के जा रहे हैं हम लोग टांडा।